हेलो गाइस, कैसे हो? आई होप आप अच्छे होंगे। आज की वीडियो में हमारे पास देखिए आईकेल का होम थिएटर रिपेयर होने आया है। तो इसके अंदर क्या दिक्कत है, कैसे रिपेयर होएगा, मैं सब बताने वाला हूं। तो कस्टमर का कहना ये है कि इसके अंदर जो लेफ्ट राइट जो स्पीकर होता है उसमें काफ़ी ज़्यादा गंदी आवाज़ यानी सिरसराहट की आवाज़ आ रही है। तो सिरसराहट की आवाज़ किस वजह से आती है मैं आज आपको बताने वाला हूँ। तो आइए इसको चेक करते हैं, चलते हैं फिर वीडियो की तरफ। काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा इस वीडियो के अंदर। सबसे पहले मैंने इसे 220 वोल्टेज दे दिए, आप देख सकते हैं। अब मैं इसको ऑन करके दिखाता हूँ। तो देखिए इसके अंदर डिस्प्ले भी आ रही है और जो इसका बूफर है वो भी काम कर रहा है प्रॉपरली। और इसका जो लाइट वगैरह है सारा कुछ, मतलब ये फ्रंट पैनल से तो ओके है। अभी इसकी जो लेफ्ट राइट स्पीकर है उसमें दिक्कत आ रही है। तो इसको मैं खोल के दिखाता हूँ मैं आपको। इसको फिर मैं चेक करके दिखाता हूँ आपको कि इसके अंदर क्या समस्या है, फिर आपको इसको रिपेयर करके दिखाऊंगा। तो उसके अंदर मैंने ये देखिए लेफ्ट राइट वाला स्पीकर लगा लिया। तो आप देख सकते हैं, सुन सकते हैं इसके अंदर कुछ इस तरह की सिरसराहट की आवाज़ आ रही है। तो ये कैसे ठीक होगी मैं आपको बताने वाला हूँ। तो म्यूज़िक मैं चालू करके दिखा देता हूँ। सुना होगा कि किस हिसाब से सिरसराहट की आवाज़ आ रही है। तो ये कैसे, आइए फिर इसको रिपेयर करके देखते हैं हम। सबसे पहले इसको हम खोल लेंगे, उसके बाद मैं दिखाता हूँ आपको। तो इसके मैंने नट वगैरह खोल लिए हैं, तो इसको मैं दिखाता हूँ खोल के। आप देख सकते हैं कि अंदर से किस हिसाब से दिख रहा है आपको बोर्ड वगैरह। इसके अंदर मैं आईसी बता देता हूँ कौन से नंबर की लगी हुई है। तो इसके अंदर TDA 2030 लगी हुई है आईसी। तो इसको चेक करेंगे और अंदर देखिए ट्रांसफार्मर और बूफर लगा हुआ है। मतलब जो जैक है आपको दिख रहा है, ये ऑडियो आउटपुट ये स्पीकर का है। तो इसको हमने दोनों आईसी चेंज करनी है। बूफर की जो आईसी होती है वो ठीक है इस टाइम, क्योंकि बूफर प्रॉपरली काम कर रहा है। और जो लेफ़्ट राइट के जो स्पीकर होते हैं वो हमारे वर्क नहीं कर रहे हैं। तो इसके अंदर दो आईसी ख़राब है। तो इसको ट्रेस करते हुए देखें, यहाँ आया हूँ मैं। तो ये वाला जो कनेक्टर है वो स्पीकर का है। आपको कैसे पता चलेगा कि कौन से चैनल को जो आईसी है वो ख़राब है? तो बिल्कुल ही आसान तरीके से मैं आपको बताना चाहूँगा। तो ये जो आपको दिख रहा है ब्लैक वाला वायर जो कि ग्राउंड है, जो कि तीनों स्पीकर में कॉमनली गया हुआ है, ठीक है। और लेफ़्ट राइट जो यानी रेड और ब्राउन, जो आपको ये वाला पिन दिख रहा है, ये देखिए बीच वाली जो इसकी वायर है ये वाली, ये ग्राउंड है, ठीक है। पहला वाला जो प्रिंट है वो इस तरह से आके घूम के यहाँ पर आया है। तो यहाँ से गया है दूसरी आईसी पे। तो यानी जो इसकी बीच वाली आईसी है और इसकी जो राइट वाली आईसी है ये वाली, आपको देखिए इसके जो दूसरी वाली पिन है वो यहाँ आई घूम के और यहाँ आ गई। तो यानी एक ये आईसी और एक ये आईसी, दोनों आईसी जो वो ख़राब है उसको चेंज करके दिखाता हूँ फिर मैं। तो सबसे पहले आपको आईसी ही चेंज करनी है, क्योंकि और वगैरह इसमें जल्दी कुछ ख़राब नहीं होता। आईसी होती है सबसे ज़्यादा ख़राब। वो क्यों होती है ख़राब उसका भी कारण मैं आपको बताऊंगा। तो ये दो पेच लगे, फटाफट से खोल के दिखा देता हूँ मैं आपको। अब आपको दिखाता हूँ। ज़्यादा हीट हो रखा है, देखिए हीट सिंक जो है वो भी हीट हो रखे है काफ़ी। इसका टेम्परेचर जो है वो हाई है। तो देखिए गाइस, मैंने दोनों की दोनों जो आईसी वो निकाल रखी है। तो आईसी का नंबर आप ध्यान से देखिए 2030 है, ठीक है। तो आप देखिए ये आईसी हम लगाएंगे इसके अंदर। सबसे पहले आपने कसना है इसको हीट सिंक के साथ। आपने पहले ही सोल्डरिंग नहीं करनी है ताकि प्रिंट वगैरह जो आपके ना कटे फटे। उसको आपने टाइटली कसना है, ढीला नहीं छोड़ना, नहीं तो आपकी आईसी जो दोबारा खराब है। क्योंकि काफ़ी लोग क्या करते हैं, आईसी के साथ ढीला क्या नाम है इसको कस देते हैं, उसके बाद ये बार बार ख़राब हो जाती है। बार बार उड़ने का कारण यही है कि हम टाइट नहीं कसते हैं। हमने
हमने एसीटोन ले लिया, इसको साफ करके आपको दिखाता हूँ। एकदम सफाई से काम हुआ है। उसके बाद काफ़ी टाइटली मैंने इसको कस दिया। अब आपको चेक करके दिखाता हूँ मैं। तो आइए फिर इसको ऑन करके देखते हैं। तो आप देख सकते हैं जो पहले जो हमारे लगाते ही जो सरसराहट की आवाज़ आ रही थी वो बिल्कुल भी नहीं आ रही है। तो देखिए ये तो बंद हो गया। अब हमको मैं म्यूज़िक चला के दिखाता हूँ। तो काफ़ी बढ़िया तरीके से काम कर रहा है, बिल्कुल भी सरसराहट की नहीं आवाज़ आ रही। जो फॉल्ट आया था वो रिमूव हो गया है। उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ आगे से भी कि इसकी जो लाइट वगैरह वो भी प्रॉपरली काम कर रही है। तो देखिए तो गाइस ये प्रॉपरली काम कर रहा है। ये आपको वीडियो कैसी लगी? वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक भी कर देना। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।